Good evening, ladies and gentlemen. My name is Mihir Joshi and welcome once again to the MJ Show. आज के इस शानदार शनिवार पर मेरे पास तीन सुपर गेस्ट है वापस एक बार एट 8 o'clock राइट नाउ. वेल, आई एम गोना टेल यू अबाउट माय 8 o'clock गेस्ट इन अ लिटिल व्हाइल. एट 9 PM आई हैव अ लिटिल चेंज. आई नो आई टोल्ड यू गाइज अर्लियर इन द वीक दैट वी गोना हैव अमित भडाना, बट ही इज बीन मूव टू नेक्स्ट सैटरडे. But at 9 p.m. today, I have a fabulous, fabulous singer. He's an anchor. He's a host. Very, very talented guy. One of my dearest friends also, because we bond on comic books and action figures and superhero movies. I have the very, very awesome Mayank Chang, who's going to be joining me at 9 p.m. And uske baad, I'm going to have another magician who's going to be back on the show to entertain all of you. And his name is Om Chaudhary. So Om is going to be with us in a little while. For everybody who's joining right now, Wrestling Circle 1, I'm doing really well. Shantanu, Drashti, 5 Feet Fury, Teeth, everybody. Good to have all of you here. Let me tell you who my guest right now is going to be. My guest right now is another absolutely incredible singer. And I was just looking her up. In like, I think, 3 years, she's put out a ton of songs. Like a lot of songs. And there's so much to talk to her about. And I'm just waiting for her to join. And let me, in fact, drop her a message and let her know that we are live. Alright, so send her a message. Like I said, in 3 years, she has put out so many songs, it's not funny. It's like incredible the amount of work that she's actually done in three years. So we're going to be talking about all of that, and we're going to be finding out a little bit more about her and about her journey to this point where she's releasing so much music. I'm talking about the absolutely fabulous Jyotika Tangdi, who's going to be joining me in just a little while. I remember I had her on the show a few weeks before the lockdown actually began, and I had her with the Meat Brothers. So the Meat Brothers was, oh, there she is. She is here. So abhi jyada badbak karne ki zarurat nahi hai. Let's see they, and let's talk to her, and I'll tell you what I was saying about the Meat Brothers once she has joined me. And there she is. Let's say hello to Jyotika Tangdi. Hey Jyotika, how are you? I'm good. How are you doing? I am doing really well. Main abhi yaad kar raha tha that we just met a few weeks ago when the world was completely different. I think say about 2-3 months ago, aise lag raha tha ki kuch bhi problem nahi hai duniya mein, and here we are forced to have a chat with each other on Instagram, hundreds of meters away from each other. 6 meter to minimum rakhna hi padta even if you were sitting here. But yeah, so things have changed so much since the last time we met. And I told you the last time we met that hum dono ek bar, just you and I, we'll also meet up for an episode where I can find out a little bit more about you, your journey and your life. So here it is, finally you're back on the MJ Show. It's great to have you here. And you know, I just realized one thing. I was looking at your, you know, before I meet up with anybody on the show, I look at all the work that they've done. And main abhi sab logon ko bol raha tha, yaar, 3 saalon mein, कितने गाने रिलीज किए तुमने यार, इट्स इनसेन. कितने गाने रिकॉर्ड किए हैं, उनके वीडियोस बनाए हैं, उनको अलग अलग चैनल्स पे रिलीज किया है, जी म्यूजिक कंपनी के साथ, टाइम्स म्यूजिक के साथ, तुम्हारे खुद के चैनल पे, लाइक 100 डिफरेंट थिंग्स, एंड ऑफ कोर्स बॉलीवुड फिल्मों में भी. सो हाउ डज इट फील टू हैव डन लिटरली लाइक दिस ह्यूमंगस बॉडी ऑफ वर्क इन 3 years? बिकॉज देयर आर सो मेनी सिंगर्स विल बी लाइक, साल में 4 गाने बना लिए तो बहुत हो गया यार, एंड यू डन लाइक some 25-30 songs that are being credited to your name. I'm sure usse zyada hai, magar maine utne at least dekhe aaj. But aapne abhi jo bola hai na, uske baad hi frankly speaking, mujhe aisa lag raha hai ki okay, humongous work agar aapko lag raha hai, to I think mujhe to pata bhi nahi chala ki kaise ye sara time nikla aur kaise maine itne sare gaane bhi gaaye. And I'm really actually very grateful to God ki mujhe itne sare achhe opportunities mile hain itne se time mein. And it feels great. बहुत बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि यही मेरा सपना था कि मेरी आवाज बहुत सारे लोगों तक पहुंचे, बहुत सारे गाने मैं सबको सुनाती रहूं. So it is happening. That's beautiful. So you know what? मैंने तो थोड़ा मैंने टाइमलाइन में थोड़ा जंप कर दिया, ऑलमोस्ट केम टू वेयर यू आर एट राइट नाउ. बट मैं हमेशा कहता हूँ, जब कोई शो पे पहली बार आता है, आई ऑलवेज वॉन्ट टू फाइंड आउट
their origin story, as I call it, ki shuruaat kaise hui, how did you get into music? Was this, like you said, this was your dream that you would want to record songs, but shuruaat kaise hui, where are you from and were you always into music growing up? Okay, so I'm basically from Jalandhar, Punjab, and मेरी family में तो कोई भी professionally music या musician नहीं है, so I'm the first one जिसने professionally co-opt किया है, but definitely मेरी mom जो है वो बहुत ही अच्छा गाती है and she used to perform in her college days, so I think I've got this from her definitely, and then my father was also a music lover and That's how it began. I think मुझे जो मेरी मम्मा सबसे पहली स्टोरी बताती है कि मैंने जब गाना गाया था वो शायद मेरा प्री नर्सरी का स्कूल का एडमिशन के लिए जो इंटरव्यू होता है उसमें मैं गई थी एंड आई केप्ट सिंगिंग ऑल द टाइम एंड फिर वापस बाहर आके मैं मम्मा को बोल रही थी मम्मा मैंने मैम को वो भजन तो सुनाया ही नहीं तो बोलती है बस का तूने इतना गाया है ना अब तू क्लास में जाएगी तब सुनाती रहना सो दैट दैट वॉज समथिंग जो मुझे अभी भी याद है तो व्हेन यू वर रियली यंग लाइक एट दैट एज व्हाट वर द सॉन्ग दैट यू वर सिंगिंग क्या जब पहले शुरुआत की लोगों के सामने गाने की तो कौन से किस्म के गाने गा रही थी आप आई एम श्योर उसमें पक्का होगा नाना नाना नारे बिकॉज बीइंग अ किड और दलेर मेहंदी जी का जो टाइम था वो उस टाइम फुल सो आई थिंक ये तो पक्का था एंड देन डीडीएलजे के गाने होंगे एंड देन आई रिमेम्बर दिस वेरी ब्यूटीफुल सॉन्ग एंड वेरी डिफिकल्ट सॉन्ग फॉर अ सिंगर टू सिंग वो मेरी मम्मा गुनगुनाती थी खाना बनाते हुए किचन में सो मैंने उनसे तब वहां से यू नो सीखा है एंड दैट सॉन्ग इज तुम मिले दिल खिले सो दैट वॉज द सॉन्ग जिसको No, मैं कहने वाला था कि जब भी कोई शो पे आता है आई टेक देम थ्रू देयर वेरियस स्टेजेस इन लाइफ आई लव फॉर देम टू सिंग अ फ्यू ऑफ दोस सॉन्ग्स दैट दे ग्रो अप ऑन तो ये वंस यू फिनिश योर स्टोरी आई वुड लव टू हियर अ कपल ऑफ लाइंस ऑफ तुम मिले दिल के लिए डेफिनेटली डेफिनेटली सो वही मैं बता रही थी या सो यही वो गाना भी है जिससे मैंने मेरे म्यूजिक टीचर जो मेरे गुरुजी है उनको मैंने पहली बार सुनाया था एंड ही गॉट रियली इम्प्रेस्ड और उन्होंने मेरे पेरेंट्स को फिर अप्रोच किया कि ज्योतिका को आप सिखाइए फॉर्मल ट्रेनिंग दिलवाइए शी विल सिंग रियली वेल सो दिस वाज द सॉन्ग आई सैंग सो या तो सुने डेफिनेटली तुम मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए हाँ तुम मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए ना हो तो उदास तेरे पास पास मैं रहूंगा जिंदगी भर ना हो तो उदास तेरे पास पास मैं रहूंगा जिंदगी भर सारे संसार का प्यार मैंने तुझे में पाया तुम मिले दिल खिले और जीने को क्या चाहिए I have to admit that this was one of my favorite songs as a teenager. Like, मुझे याद है जब मैंने ये पहले बार गाना सुना था. This is such I got goosebumps right now. It's just not just the way you sang it, but also the memories of this song. कितने लोगों के लिए ये गाना इतना special and nostalgic हुआ होगा. And thank you. So, आज की शुरुआत ही जबरदस्त हुई है. So, okay, you started off, and then you found your guruji who started teaching you. What क्या उम्र थी आपकी जब when you started singing? I mean professionally सीखने लगी? I was around 6-7 years old तभी मैं स्कूल में मैंने सुनाया था मेरे गुरुजी को गाके and बस फिर उन्हीं से सीखने लग गई श्री धर्मेंद्र कथक जी from जयपुर घराना so I've learned formal हिंदुस्तानी classical training I've taken from him लगातार 15 साल तक and then I shifted to Mumbai so उसके बाद फिर आगे की बातें शुरू हो गई आगे का करियर शुरू हो गया professionally लवली तो जब क्लासिकल ट्रेनिंग हो रही थी तब तब भी परफॉर्मेंसेस दिए यू नो डिड यू परफॉर्म इन स्कूल कॉलेज वहां पे जहां पे थोड़ा क्लासिकल भी परफॉर्म करने का मौका मिला यस यस एब्सोल्युटली बहुत ज्यादा परफॉर्मेंसेस दिए मैंने अपने स्कूल लाइफ में तो सबसे ज्यादा आई यूज टू परफॉर्म मतलब मोस्टली तो पूरा साल मैं पढ़ाई नहीं करती थी आई यूज टू प्रिपेयर फॉर ऑल दीज कॉम्पिटिशंस वेयर आई यूज टू रिप्रेजेंट माई स्कूल एंड देन फिर कॉलेज तक वही सिलसिला चलता रहा और मेरे घर पे आप देखेंगे तो मेरी मम्मा ने फुल सजा के रखी हुई इतनी सारी ट्रॉफीज और वो एक एक को संभाल के रखती है सो वो इतने सारे सालों में इकट्ठी हुई है एंड क्लासिकल की जहाँ पर बात आती है तो क्लासिकल जलंधर शहर से जहाँ से मैं हूँ वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा संगीत सम्मेलन होता है क्लासिकल का ही एंड इट्स अराउंड इट्स द ओल्डेस्ट संगीत सम्मेलन इन द वर्ल्ड
उसमें मुझे गाने का मौका मिला था एंड दैट वाज द मोस्ट ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस आई गेस मेरे लिए अब तक. वैसा डिवाइन फीलिंग मुझे अब तक कभी भी नहीं हुआ बिकॉज ऐसे मैं ज्यादा नहीं बोलना पसंद करती, बट ये बात हुई थी कि मैंने वहां पर मैं कुछ गा रही थी, कुछ और राग गा रही थी, बट बीच में आई डोंट नो कुछ हुआ, आई स्विच टू दिस राग मल्हार. आई डोंट नो इफ यू नो और नॉट, पर मल्हार गाने से लगी बरसात का राग होता है. यस, एंड दिसंबर के महीने में वहां पर कोई भी साइंस नहीं थे बारिश होने के, एंड स्टार्टेड रेनिंग हेविली. एंड अगले दिन पूरे न्यूज़पेपर्स में सब जगह ये लिखा हुआ था कि हमने सुना तो था ऐसा होता है, बट देखने को मिला. सो दीज आर द एक्सपीरियंसेस जो कभी मैं भूल नहीं सकती. That's amazing. By the way, I just wanted to let you know the reason I pantomime a lot right now. मैं बहुत इशारे करता हूँ because यहाँ पे internet पे Instagram live में थोड़ा सा lag रहता है. तो if I want to say something while you are talking, it feels like I'm interrupting you because you get it a little later. तो मैं क्या करता हूँ while you are talking, I can use my hands to indicate I am listening to you and whatever else. I get it. तो ओवरलैप हो जाता है. बाय द वे लवली सिंगर, यंग सिंगर कॉल्ड आकांक्षा हु इज हियर राइट नाउ, शी जस्ट टोल्ड यू शी इज अ मैसिव फैन ऑफ योर्स. शी इज आकांक्षा बी म्यूजिक एज हर इंस्टाग्राम हैंडल इज, एंड अनदर वन ऑफ योर फ्रेंड्स आई थिंक इज ऑनलाइन. ऑफ कोर्स अ लॉट ऑफ योर फैंस आर ऑनलाइन एज वेल, बट आकांक्षा इज हियर. अनदर पर्सन आई सॉ हु सेड हाय टू यू जस्ट अ लिटिल व्हाइल अगो. भाई कितने सारे कॉमेंट्स आ गए. आशीव मिधा, इज दैट राइट? डिड आई गेट योर नेम राइट? सो ही आल्सो. Hi guys, and बहुत सारे फैंस हैं. सॉरी, I'm thanking them for coming to seeing us live because you know अपने टाइम में कुछ भी कर सकता है इंसान, you know ये जो फ्री टाइम मिला है, but they have chosen to meet us, so it's a really nice thing. Thank you guys. Thank you to everyone for being over here, guys. But let me ask you something. So you know the reason I brought up your classical music is, and of course you talked about the fact that जब मल्हार राग तुमने गाया, it really caused an impact. So you know, even if we don't go into a full-fledged performance, because I know a classical raag can take a while, can we hear a little bit of your classical influence, the thing that was your foundation of your voice? Because मुझे मालूम है जो भी classical trained singers जिनको मैंने interview किया है MJ show पे, उनका जो even फिल्मी अंदाज है वो बहुत ही अच्छा रहता है, because that bedrock that you get, that foundation that you get of classical music is phenomenal, and uske karan aage jaake you know you guys are incredible, so we'd love to hear a little bit of your classical singing as well. Wow, that's great, because very less people ask me to sing classical, which I really crave to sing, so I'm going to sing a few lines of the same thumri that I was singing at that time jabki main baat kar rahi hu. So वो वैसे राग देश में है, so as I said ki beech mein mujhe aisa laga ki mujhe malhar thoda dalna hai, so I just did that, but that was in Ragdes. So iska naam hai Ghir Aaye Dekho Sawan Ki Badri. So I'm gonna sing that. घिर आई देखो, घिर आई देखो ना, घिर आई देखो रे देखो, सावन की बदरी, सावन की बदरी, संदेश पिया को, संदेश पिया को दो जाके, सखीरी गिर आई देखो, गिर आई देखो ना, गिर आई देखो ना. Fantastic. And you know what, मैं अभी मैं तो एंड में कहता हूँ, मगर मैं अभी प्रॉमिस कर रहा हूँ तुम्हें कि जब ये लॉकडाउन सब खत्म हो जाएगा ना, हमें साइड बाय साइड बैठ के भी एक प्रॉपर एपिसोड करना चाहिए जहाँ पे प्रॉपर माइक्रोफोन सब कुछ सही रहे, ताकि लोग इसको सुने
इसको ज्यादा एंजॉय कर सके, और तब मैं वापस, आई प्रॉमिस यू आई गेट यू टू सिंग अबाउट योर सिंग क्लासिकल एंड ऑल्सो टॉक अ लिटिल बिट मोर अबाउट योर योर एक्सपीरियंस लर्निंग क्लासिकल म्यूजिक, बिकॉज आई नो अ लॉट ऑफ योर यंगर फैंस वुड लव टू हियर अबाउट योर एजुकेशन इन म्यूजिक एज वेल, बिकॉज आई फाइंड इट फेनोमिनल. मैं तो एक वेस्टर्न सिंगर हूँ यार, तो मुझे जब मैं ये सब सुनता हूँ ना, लगता है कि यार कैसे हो रहा है. इट फील्स लाइक यू नो somebody जो सिर्फ 2 + 2 कर रहा है, उसको सडनली कैलकुलस या यू नो हायर लेवल ट्रिग्नोमेट्री दिखा दिया ना, तो वैसे लगता है व्हेन आई हियर पीपल सिंगिंग क्लासिकल. एंड आई हैव यू हैव ऑल माय लव एंड रिस्पेक्ट फॉर दिस, दैट वाज फैंटास्टिक. थैंक सो यू. ये हुआ, यू लर्न, यू स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम लर्निंग क्लासिकल म्यूजिक, और उसके बाद डिड यू मूव फ्रॉम जलंधर टू मुंबई एट सम पॉइंट ऑफ टाइम, टू व्हाट वाज द प्रोसेस, क्यों क्यों मूव किया और कब किया? तो ये तो मुझे बचपन से ही पता था कि मुझे मुंबई जाना है. सो माय मॉम आल्सो लाइक माय पेरेंट्स एक्चुअली दे रियली सपोर्टेड मी. शुरू से उन्होंने मुझे बहुत सिखाया भी है, इस तरह से कभी रोका नहीं, हमेशा आगे बढ़ा. सो दे न्यू दैट आई हैव टू गो टू मुंबई वन डे बिकॉज मुझे बॉलीवुड में काम करना है. सो देर वॉज दिस रियालिटी शो द वॉइस जिसका इंडिया का फर्स्ट सीजन था. सो आई ऑडिशन फॉर दैट शो एंड आई गॉट सिलेक्टेड. सो दैट्स हाउ आई केम टू मुंबई. एंड उस शो में ज्यादा देर नहीं रह पाई, मैं मीका पाजी की टीम में थी बट जल्दी निकल गई थी बाहर. सो लेकिन उस शो के खत्म होने के बाद आई एंड माई मॉम शी डिसाइडेड कि मुझे मुंबई में ही रहना चाहिए एंड आई शुड परस्यू माई करियर फ्रॉम हियर. तो बस मैं शिफ्ट हो गई मुंबई में एंड आई स्टार्टेड द रिकॉर्डिंग डिफरेंट सॉन्ग्स फॉर कंपोजर्स. मुझे बहुत सारे लोग बुलाते थे स्क्रैचेस रिकॉर्ड करने के लिए. आई यूज टू गो एंड रिकॉर्ड एवरी वन सॉन्ग. और फिर मुझे मीका पाजी ने भी बहुत सपोर्ट किया है. शुरुआती दिनों में मुझे काम दिया है, मुझे अपने साथ शो पे ले जाते थे. आई यूज टू ओपन फॉर हिम. देन इस तरह से बहुत बहुत सपोर्ट किया है उन्होंने. सो आई वुड रियली लाइक टू थैंक हिम. सो जब वॉइस के ब्लाइंड ऑडिशन में पहली बार व्हेन यू परफॉर्म्ड एंड द चेयर्स वर नॉट फेसिंग यू, कैन वी, आई नो योर फैंस वुड नो इट, बट फॉर द फ्यू ऑफ देम हु प्रोबब्ली नॉट सीन दैट सीजन, कैन यू सिंग अ लाइन और टू ऑफ द सॉन्ग दैट यू सैंग जिसके कारण लोगों ने यू नो अपनी कुर्सियां चाहिए टर्न की फॉर यू? डेफिनेटली जरूर गाती हूँ. पहले गाती हूँ फिर बाद में मैं बताऊंगी भी इसके बारे में. सो दिस सॉन्ग जुगनी नाटे नखरे वाली, जुगनी नाटे है और जुगनी नाटे नखरे वाली, सारे पिंडा दी अपाली, दिल विच प्यार बुलाते गाली, ओए फिर मेरे आ जुगनी आ गई जे, ओ शब्द दिलाते छा गई जे, फिर मेरे आ जुगनी आ गई जे. Lovely. That was beautiful. So, tell me a little bit about this. Why did you choose this song? आई बेसिकली लव जुगनी बिकॉज आई एम फ्रॉम पंजाब. सो पंजाबी गाना कुछ भी मुझे गाने को बोलेंगे, मतलब ऑडिशंस में अगर आप पूछे कोई भी सिंगर को तो मैं ये टिप भी देना चाहूंगी कि आप वैसा ही कुछ गाइए जो आप नींद से उठ के भी गा पाए. सो यू आर कॉन्फिडेंट ऑन दैट राइट, इतना कि कभी उसमें कुछ स्कोप ही नहीं है गलती का. सो दैट विल बी योर बेस्ट. तो और ऊपर से फिर मीका पाजी वहां पे जजते हैं एंड आई रियली वॉन्टेड टू बी इन हिज टीम. सो इट वॉज काइंड ऑफ ऐसा स्ट्रैटेजी मेरी तरफ से कि पाजी शायद समझ लेंगे दैट आई रियली वॉन्ट टू बी इन हिज टीम एंड शायद उनको अगर अच्छा लगा तो देन ही डेफिनेटली यू नो टेक मी इन हिज टीम एंड मेरे लिए वो पलटेंगे. एंड फिर उस वक्त तो जब मैं स्टेज पे आई आई वॉज लिटरली शिवरिंग एक मिनट के लिए. मैंने बोला अरे क्या हो रहा है, ओके सो मेनी लाइट्स, देर आर पीपल फुल ऑफ द स्टूडियो वॉज फुल ऑफ पीपल एंड देन चार इतने बड़े दिग्गज हमारी इंडस्ट्री के बैठे हुए हैं एंड देर गोना जज मी. तो वो जो मोमेंट था जब टक टक काउंट मिला, उसके बाद जो म्यूजिक शुरू हुआ कुछ तो हुआ, देयर वाज सम पावर वो आई और मैं ऐसे खुल गई, ऐसे खुल के गाया ना वहां पे, दैट एवरीवन टर्न फॉर मी. एंड ऑल्सो आई वुड लाइक टू ऐड बिकॉज दिस दिस वॉज सच अ ब्यूटिफुल मोमेंट फॉर मी. वॉइस ने जब वॉइस का सीजन खत्म हो गया तो ब्लाइंड के टॉप 10 ऑडिशन में माइंड वॉज द टॉप, जिसमें सबसे अच्छा सबको लगा था. सो यस फोर दैट चेल्टन दैट वाज वाज क्रेजी. रियली रियली कूल. आई सॉरी, कैन नेवर फॉरगेट दैट मोमेंट टू. आई कैन इमेजिन दैट मस्ट हैव बीन अ रियली स्पेशल मोमेंट. दिस वाज इन 2017 राइट या दिस इज 16 इन 2015. 15
तो उसके बाद लाइक यू सेड यू स्टार्टेड वर्किंग थोड़ा थोड़ा, यू वेंट टू कंपोजर, स्क्रैचेस रिकॉर्ड किए मीका पाजी के साथ, यू स्टार्टेड परफॉर्मिंग लाइव ऑन स्टेज. सो व्हेन डिड योर फर्स्ट बॉलीवुड सॉन्ग कम योर वे? उसके पहले यू डिड वन मोर रियलिटी शो, राइट? दैट्स राइट. तो उसी में एक रियलिटी शो आया सारेगामापा, आफ्टर स्पैन ऑफ लाइक 6 मंथ्स वॉइस के बाद. तो मुंबई में मैं 6 मंथ्स थी एंड मुंबई से फिर मैंने ऑडिशन किया सारेगामापा के लिए एंड आई गॉट सेलेक्टेड. एंड देन इसमें फिर मुझे फाइनल्स तक जाने का मौका मिला. आई वॉज वन ऑफ फाइनल्स, सो आई वॉज देयर थ्रू आउट द शो एंड पीपल रियली लव्ड वॉट एवर आई सैंग ऑन द शो. एंड देन अभी भी लोग मुझे याद कराते हैं कि आपने वो गाया था, आपने ये गाया था वहाँ पे. आपको हम तब से फॉलो करते हैं. सो आई थिंक द फेस वैल्यू एंड दिस थिंग वॉट एवर यू कॉल फेम, वो मुझे वहाँ से मिली सारेगामा पास से. एंड देन देर वॉज नो लुकिंग बैक. तब उसके बाद तो फिर वही मैंने वापस से रिकॉर्डिंग्स करना शुरू कर दिया. एंड देन वन ऑफ माई रिकॉर्डिंग्स वेंट टू जी म्यूजिक हेड अनुराग बेदी जी. एंड देन ही हर्ड माई वॉइस, ही रियली लाइक्ड इट. ही कॉल्ड मी टू हिज ऑफिस एंड देन ही वाज लाइक आप गाओ हमारे बहुत सारे गाने. एंड देन उसके बाद मैं तो वही कह रहा हूँ यार, जी म्यूजिक के चैनल पे जाओ तो ज्योतिका तांगड़ी के मैक्सिमम, आई थिंक 2017 से लेके जी म्यूजिक कंपनी इज बिकम लाइक योर होम ग्राउंड की. व्हेनेवर यू वांट टू रिकॉर्ड एंड पुट आउट अ सॉन्ग, लाइक आज ही देखा, आई थिंक जस्ट अ कपल ऑफ डेज अगो यू पुट आउट अ सॉन्ग, राइट? राजस्थानी सॉन्ग, ऑन इट्स ऑन द जी म्यूजिक कंपनी चैनल एज वेल, एंड जी म्यूजिक राजस्थानी पे भी है. तो भाई लोग जाके देखो, बहुत ही सुंदर गाना. घर पे ही रिकॉर्ड किया क्या उसका वीडियो? इट लुक्स लाइक क्वारंटीन में रिकॉर्ड किया, घर पे ही किया है? एग्जैक्टली. इट्स अ होममेड, इट्स अ फुल ऑर्गेनिक होममेड वीडियो. आईफोन पे शॉट है, मेरे फ्रेंड्स लोग ने सिनेमाटोग्राफी पूरा किया है, दे हेल्प मी. सो ये मतलब दिस एल्बम वाज रिकॉर्डेड ऑलरेडी, द ऑडियो वाज देयर. बट फिर जी ने मुझे बोला कि आप कुछ भी ऐसा सेल्फी वीडियो ऐसा कुछ करके दे दो, वी रिलीज द वीडियो ऑल्सो. देन वी डिसाइडेड कि हाँ चलो कुछ ना कुछ करते हैं. फिर हमने अपना हाथ आजमाया वीडियो बनाने पे भी एंड इट केम आउट वेल. सपोर्ट इट्स था कम आउट लाइक ब्यूटिफुल, इट्स कम आउट वेरी वेरी नाइस. मैंने अभी थोड़ी देर पहले देखा, बहुत ही सुंदर आया है गाइस. मैं इस वीडियो का, बाय द वे, ये जो है 24 घंटे इंस्टाग्राम पे रहता है, पर कल मेरे एमजे शो के यूट्यूब चैनल पे ये जाएगा. तो उसके इन्फो सेक्शन में मैं घूमर का जो लिंक है, घूमर इज द न्यू सॉन्ग, उसका लिंक दे दूंगा, जरूर जाके देखिए, बहुत ही सुंदर गाना है. एंड यू लुक ब्यूटिफुल इन दैट, एंड यू शॉट इट सो वेल. लाइक घर पे बैठ के अगर ये आईफोन पे किया है तो भाई जी वाले कहेंगे कि अगले बार से बड़ा बजट वगैरह छोड़िए, आप घर पे रिकॉर्ड करिए, हम आपको घर का बजट जितना है उतना दे देंगे. बट सही है ना, मजा आएगा. अब ये तो लेटेस्ट गाना हुआ, बट लेट्स गो बैक कि यू नो जब सारेगामा पा हो रहा था. फर्स्टली बिफोर वी मूव फ्रॉम सारेगामा पा टू योर फर्स्ट बॉलीवुड सॉन्ग, सारेगामा पा के पूरे जर्नी में जो बहुत सारे गाने गाए, उसमें से कौन सा एक ऐसा गाना था जो अभी भी जब तुम लाइव परफॉर्म करती हो यू फील लाइक यार ये गाना तो अभी भी गाना चाहिए बिकॉज पीपल लव्ड इट सो मच बैक देन, इवन दो इट्स नॉट योर सॉन्ग यू स्टिल परफॉर्म इट टुडे, विच इज दैट सॉन्ग? So that song, as you asked me, this popped. This was बन्नो तेरा स्वागर. So ये वाला गाना गाया था मैंने एंड तभी बहुत धमाल हो गई थी, बहुत मजा आया था. इट्स क्रेजी. और And इसमें क्या I हुआ, saw the video. I saw the. Yeah, I want to hear that. I saw the video of that. And I saw. I think on Varun Dhawan tha on in the studio. I mean, when you guys were when you sang this, and he was वरुण like, धवन वाज इन अनदर एपिसोड. ही वाज इन द वन आई सैंग राइट, चितिया कलैया, दैट वर्जन. हाँ. उसमें No, I मैंने कोई तो वीडियो देखा, उसने उसने बोला कि यार इट फेल्ट लाइक अ फुल फ्लेज्ड परफॉर्मेंस, मैं यहाँ पे रॉक शो देखने. सो आई आई थॉट दैट वाज रियली रियली कूल, एंड इनफैक्ट माय वाइफ आल्सो रिमेंबर्स यू सिंगिंग दैट सॉन्ग एंड शी लव्ड इट बैक देन. सो या आई वुड डेफिनेटली लव टू हियर यू सिंग बन्नो तेरा स्वागर, लिटिल बिट ऑफ इट एटलीस्ट. ऑलराइट. सो उसमें क्या किया था हमने, वहां पे दो पंजाबी फोक सिंगर्स थी, बहुत ही प्यारी आवाज थी, मतलब एकदम बुलंद वाली, एकदम आप कैसे बोल सकते. सो दोस गाइज, उन लोगों को मैंने रिक्वेस्ट किया कि आप लोग मेरे साथ गाना, हम लोग एक कोरस सेक्शन ऐड करते शुरू में. सो वी एडेड अ फोक, पंजाबी फोक उसके शुरू में एंड इट फिट रियली वेल. इट वॉज अ वेडिंग एपिसोड तो थोड़ा ऐसा वाला माहौल बनाया था. सो इज लाइक आओ आओ नीजी सदके आओ, नी बोली कोई पाओ, नी ये दिन खुशियां दा बीबी, असी हाजर नाजर खड़ियां उड़का सानू बड़िया, नी ये दिन खुशियां दा बीबी, गर्म हवा दी उड़ी गुबारी,
देहात निहारी जुगनी दुगनी रार कटारी कटारी कटारी, अरे मानसून से हल्की भारी वार्निंग पब्लिक में जारी, आप संभालो जिम्मेदारी दारी दारी, बात बात कर दी है हाथ बात मार दी है, बैठे कभी ना बैक सीट बनो तेरा स्वागर लागे सेक्सी, बनो तेरा स्वागर बनो तेरा मुखड़ा हो, बनो तेरा मुखड़ा है हजारी, बनो तेरी अखियां सुरमेदानी, बनो तेरा स्वागर लागे सेक्सी। अच्छा बाय द वे, आप लोग सब जो यहाँ पे अभी देख रहे हो, शी जस्ट मेंशनड अ स्पेशल सॉर्ट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ चिट्टिया कलाइया, जो मैं आपको कह रहा था ना जस्ट बिफोर शी केम ऑन, दैट द लास्ट टाइम वी मेट वाज विद द मीत ब्रदर्स, जब उन्होंने उनका तब का जो लेटेस्ट गाना था वो रिलीज किया था मीत ब्रदर्स के साथ, ज्योतिका का बहुत ही सुंदर सा गाना है जिसमें उर्वशी राउटेला हैज परफॉर्म्ड इन द That's right. सॉन्ग That's right. एक डायमंड द हार, राइट? दैट्स द Exactly. I have the worst memory in the world, and I promise you, I did not see it, and I still remembered it because it's such a kick-ass song. And I told them that I loved that then. Thank और you. तब साथ में मीत ब्रदर्स लेफ्ट एंड राइट पे बैठे हैं, एंड इन द मिडिल ज्योतिका बैठी थी, और शी सैंग अ वेरी वेरी ऑसम कवर वर्जन ऑफ चिट्टिया कलाइया. और अभी थोड़े दिन हम लोगों ने एमजे शो के यूट्यूब चैनल पे भी एक बेस्ट कवर्स का एक कॉम्पाइलेशन वीडियो डाला था जिसमें आई हैड टू हैव ज्योतिका वर्जन ऑफ चिट्टिया कलाइया, बिकॉज इट्स वन ऑफ माई फेवरेट सॉन्ग, द वे शी सैंग इट इज अनपैरेलल्ड. तो अगर आपने देखा नहीं हो तो मैं कल के वीडियो में लिंक में वो दोनों लिंक्स डालूंगा, एक तो है द एपिसोड विद मीत ब्रदर्स एंड ज्योतिका, एंड द सेकेंड वन इज दैट बेस्ट कवर वर्जन सॉन्ग जिसमें मैंने ज्योतिका का गाना डाला है, तो जरूर देखिए, दैट वॉज ऑसम. आई फेल्ट सो गुड, मेरे लिए मेरा पूरा दिन बन गया था, मतलब मुझे ऐसा लगा कि क्या बात है यार, इट वाज एक्चुअली अ वेरी नाइस मोमेंट दैट ही कैप्चर्ड उसमें, और मुझे बहुत ही खुशी है, क्या मोमेंट था वो उन सबके साथ में वहां पर परफॉर्म करना गाना, वो गाना, सो आई आई थिंक क्रेजी मजा आता है, आपके शो पे नहीं बहुत अच्छी मेमोरीज बनी। बट आई एम टेलिंग यू, आई रियली एंजॉयड इट सो मच. इतना सी, यू नो व्हाट, हियर द थिंग, आजकल यू नो स्पेशली अभी रिसेंटली जो हुआ था मसक अली के बारे में कि यू नो अरे यार क्यों रीमेक्स बना रहे. सी आई हैव अ लॉजिक, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन रीमेक फिल्म के लिए बनाना एंड मेकिंग अ गुड कवर वर्जन. ना अगर आप इंटरनेशनली भी देखो ना, देर आर सिंगर्स टूडे हु आर लिविंग एंड मेकिंग अ करियर सिंगिंग कवर्स ऑफ सॉन्ग्स विच वर रिटन इन द 40s टू द 60s. इंग्लिश म्यूजिक में देर वॉज दिस थिंग कॉल्ड द ग्रेट अमेरिकन सॉन्ग बुक, तो बहुत बढ़िया गाने लिखे थे. तो आजकल भी पीपल लाइक माइकल बूबले, रॉड स्टूअर्ट, इतने सारे अच्छे अच्छे सिंगर जिनके लाखों मिलियंस ऑफ फैंस है, वो लोग बेसिकली कवर वर्जन गा रहे हैं. सब जो बड़े बड़े बैंड्स है दुनिया के, मेटालिका कहो, बीटल्स कहो, सब लोगों ने उनके करियर में कवर्स गाए हैं, बट राइट, विद देयर ओन फील, विद देयर ओन ओरिजिनैलिटी. अगर कुछ, इफ एज अ सिंगर यू हियर अ सॉन्ग एंड थिंक यार मैं इसको ऐसे इंटरप्रेट करके मैं गा सकती हूँ, एंड इफ यू सिंग इट वेल, आई थिंक दैट्स समथिंग दैट इज टू बी कॉम्प्लीमेंटेड एंड दैट इज टू बी अपलॉडेड. इट्स नॉट अबाउट मेकिंग अ रीमेक, अरे यार ये वापस वही गाना गा रही. मेरा लॉजिक है यार, अगर आप कुछ अपनी तरफ से एक कुछ ओरिजिनलिटी ला सको उस गाने को, तो यू शुड डेफिनेटली बी डूइंग इट, बिकॉज सी एवरी सिंगर इज नॉट अ सॉन्ग राइटर. और अच्छे गाने अगर लिखे गए हैं तो क्यों, व्हाई वुड यू नॉट वांट टू सिंग देम, यू वुड वांट टू सिंग देम इन योर ओन वे, एंड यू डन दैट ब्रिलियंटली थ्रू आउट योर करियर. इनफैक्ट वन ऑफ माई फेवरेट सॉन्ग इज बाहों में चले आओ, एंड यू डिड दैट फॉर आई थिंक सारे गामा, राइट? I did. सो यू नो टॉक टू मी अबाउट दैट. ओ वी अगेन वी मूव्ड अवे फ्रॉम योर फिल्म, सो ओके सारे गामा पा खत्म हुआ, व्हेन डिड योर फर्स्ट फिल्म कम योर वे, उसके बाद आई विल गेट यू टू बाहों में चले आओ. कूल, सो द फर्स्ट सॉन्ग जो मुझे बॉलीवुड लेके आया उसका नाम है जय माँ, एंड इट्स एक्चुअली अ डिवोशनल वर्जन ऑफ काला चश्मा, तो वो गाना, हाँ, सो बहनों की तेरी में देयर वाज द सिचुएशन ऑफ अ जगराता, तो उसमें उनको एक गाना चाहिए था, सो जी म्यूजिक कंपनी हैड राइट्स ऑफ काला चश्मा, सो दे डिसाइडेड कि हम लोग ऐसा एक बनाते हैं, तो उन्होंने बनाया, एंड देन जो कंपोजर है जयदेव कुमार जी, ही कॉल्ड मी टू सिंग द स्क्रैच, बोला ठीक है सर, वो आए, बोलते कि बेटा ये गा दो तुम, ये गाना सुन लो और इसको गा दो, एंड देन ही वेंट आउट फॉर सम टाइम, तो मैं सुन के मैंने बोला अरे ये तो ऐसा लग रहा है होगा कोई डिवोशनल एल्बम के लिए है ना बनाते लोग,
तो मैंने क्या किया, मजाक मजाक में मैंने सेम नेहा कक्कड़ जैसी आवाज बना के गा दिया. दैट वाज क्रेजी. उसमें क्या हुआ कि अनुराग सर ने यही गाना सुना था, बाय द वे. उन्होंने ये गाना सुना, बोलते हैं जयदेव सर को कि तुमने नेहा से कब गवाया है. मैंने पूछा था उसको, उसने तो अभी तक नहीं गाया है. बोलते नहीं सर, ये दूसरी लड़की है, आपकी जी की सारेगामापा की लड़की है, ज्योतिका करके, तो उसने गाया था आके. बोलते ये तो सेम आवाज कैसे निकाली, इसको बुलाओ, इसको मुझे मिलना है. एंड देन दैट्स हाउ ही कॉल्ड मी टू हिज ऑफिस. एंड देन फिर बहुत सारे रिकॉर्डिंग्स मैंने अपने सुनाए, तो उनको लगा कि हाँ. सो इट वाज सपोज्ड टू बी अ स्क्रैच जो नेहा ही गाने वाली थी, बट देन उन्होंने वो ही रख दिया मेरी आवाज में. तो थोड़ा सुना दो, बिकॉज आई जस्ट सॉ अभी किसी एक फैन ने तुम्हारे बोला था कि प्लीज वो जय माँ जो गाना था वो सुनना है. सो अरे आई थिंक वाह. मैं अभी अभी किसका रिक्वेस्ट था वो तो मैं देख नहीं पाऊँ, काफी समय पहले था रिक्वेस्ट, बट आई रिमेम्बर रीडिंग. अच्छा, किसने रिक्वेस्ट किया था वापस एक बार कॉमेंट कर दो, मैं देख लूंगा और तुम्हारा नाम ले लूंगा. लेट्स हियर अ लिटिल बिट ऑफ इट. ओके आई'ल ट्राई, क्योंकि मुझे कभी बोलते नहीं ये गाना गाने के लिए. बढ़िया. अजमा दिया तुम माँ पै गया, माँ शेरा वाली आई है, सब मन्नत पूरी कर दे माँ भक्तों ने जोत जगाई है, चरणों में तेरे बैठे हैं, हाय चरणों में तेरे बैठे हैं, माँ दूर करी सट दुखड़े, तू बड़ा सोना सोना, ओ बड़ा सोना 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 सोना, ओ बड़ा सोना सोना लगता है जब देखे माँ तेरे मुखड़े नू, बड़ा सोना सोना लगता है जब देखे माँ तेरे मुखड़े नू, जब देखे माँ तेरे मुखड़े नू. क्या बात है, दिस इज अमेजिंग. मैं आई एम गोना बी ऑनेस्ट एंड एडमिट दैट मैंने ये सुना नहीं था पहले, अभी सुना, बहुत मजा. और अभी वापस जाकर मुझे ये वीडियो देखना पड़ेगा. तो अरे वाह. आफताब और चिन्मय इन दोनों ने ये रिक्वेस्ट किया था और अभी बोल रहे हैं. नचिकेत है, उसने भी बोल दिया कि उसे भी चाहिए था. नहीं, उसने तो जय माता दी बोल दिया कि भाई दिस वाज ऑसम. सो आई कांट बिलीव नोबडी आस्क्ड यू टू सिंग दिस, बट दिस इज सो कूल. दिस वाज अ लॉट ऑफ फन टू एंड वेरी डिफरेंट, राइट? आई मीन ऑफकोर्स काला चश्मा कौन से एक मूड में है, और ये जो है इसके लिरिक्स में देख रहा था पूरी तरह हाँ अलग है. वेरी कूल. सो अच्छा, तो ये हुआ, यहां से शुरुआत हुई बॉलीवुड फिल्मों में. एंड राइट. नाउ दैट यू संग सो मेनी सॉन्ग्स इन फिल्म्स, काफी सारे गाने हो चुके. ऑफकोर्स यू वन कौन सा जी, कौन सा था अवार्ड विच यू वन? इट जी सिने वॉज द अवार्ड, जी जी सिने अवार्ड फॉर बेस्ट प्लेबैक सिंगर फॉर पल्लो लटके, ऑफ कोर्स, दैट्स राइट. विच आई वुड गेस वुड हैव बीन वन ऑफ दोस टर्निंग पॉइंट्स इन योर करियर, की व्हेन यू सैंग दैट सॉन्ग एंड दैट बिकेम अ ह्यूज हिट. इट वाज लाइक दैट सब पूरे वेडिंग सीजन का ये गाना तो होना ही चाहिए, हर संगीत में ये गाना बजता था. सो लेट्स टॉक अ लिटिल बिट अबाउट दैट. डेफिनेटली. सो पल्लो लटके जो है वो अभी तक मेरे करियर का इम्पैक्ट सबसे बड़ा गाना है. उसको बहुत बहुत सारा प्यार मिला है, इतने सारे व्यूज मिले हैं कि अभी तक और कोई गाने को मेरे नहीं मिले हैं. सो यस, इट्स द मोस्ट स्पेशल सॉन्ग फॉर मी एंड द टर्निंग पॉइंट फॉर माई करियर. एंड जैन, सैम एंड रईस, इन तीनों का ट्रायो है. इन्होंने कंपोज किया था इस गाने को और म्यूजिक भी दिया था. एंड देन कुमार पाजी ने बहुत ही अच्छे से इसको लिखा है. एंड फिर मुझे ये गाना रिकॉर्ड करने का मौका मिला. एंड देन वो अच्छा लगा, इट वॉज सेलेक्टेड, ऐसे फिल्म में आया. और बस उसके बाद से तो हर जगह बज रहा है. एंड पीपल दे स्टार्टेड टैगिंग मी इन देयर वीडियोस. मतलब कोई भी ऐसा इंसान नहीं जिसके घर में शादी हो और ये गाना ना बजे, उस पर डांस ना हो. सो आई थिंक ये एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है मेरे लिए. सो आई एम रियली थैंकफुल फॉर दिस सॉन्ग, ये मुझे मिला. सो यप. That was really cool, एंड आई रिमेम्बर इसमें राजकुमार राव वॉज देयर, राइट? इन द यस, फिल्म. शादी में आई सबसे नेवर ज्यादा नंबर वन फिल्म राजकुमार राव एंड प्रीति खरबंदा. या आई नेवर सीन हिम डांस लाइक दिस, और यू नो बी इन काइंड ऑफ एन अवतार. वो भी बहुत कूल लगा मुझे, यू नो विजुअली ऑल्सो इट वॉज रियली कूल. एंड यू नो वट, आई जस्ट रियलाइज एटलीस्ट द मेन हुक इट इज एक्चुअली फ्रॉम एन ओल्ड सॉन्ग, राइट? एक पुराने इट्स अ फोक, राजस्थानी फोक, तो उसको राजस्थानी फोक सॉन्ग, रिक्रिएट, इट्स अ जिसको रिक्रिएट. इनफैक्ट एक फिल्म में भी गाया था आशा जी और किशोर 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 दाने, राइट? राइट राइट. आई एम नॉट श्योर आशा जी ने गाया था या नहीं, बट इट इज नहीं, देयर. मैंने जया देखा था थी. अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने देखा था, बिकॉज आई आई न्यू दैट मैंने ये गाना कहीं पे तो मैंने सुना था. तो आई थिंक एक फिल्म थी जिसमें जया एक जी. मिनट बता. हाँ यस, करेक्ट. और उसमें किशोर दा और आशा जी ने आई थिंक ये गाना गाया था. आई वाज लाइक वाओ मैन, दिस इज सो, इट्स ओरिजिनली अ यू आर सेइंग इट्स अ राजस्थानी फोक सॉन्ग, इट इज बट यू नो
Of course, they've added new lyrics to your version, which make it all modern and really, really cool. And And then I thought the music also really it was really nice. म्यूजिक को बहुत ही बढ़िया बना है. सो आई थिंक अगर इस तरह से रिक्रिएट हो तो कोई कोई ऐसा शक नहीं कि ऐसे गाने बनने चाहिए. मतलब कुछ मजा आए तो बिल्कुल अच्छी बिल्कुल. बात है. एंड अब बाय द वे, मैं पीछे देख रहा था, जया बच्चन वाज देयर इन द फिल्म एंड शी वन द बेस्ट फिल्म फेयर अवार्ड, आई मीन विन द फिल्म फेयर अवार्ड फॉर बेस्ट एक्ट्रेस. किशोर कुमार और आशा भोसले जी, एंड संजीव कुमार वाज देयर इन दैट फिल्म एज वेल. वो तो एकदम पुराना ट्रेडिशनल स्टाइल गाना था, एंड व्हेन दिस केम आउट वाज लाइक अ बैंगर. सो ऑफ कोर्स फॉर एवरीबॉडी हु इज वाचिंग राइट नाउ, योर बिगेस्ट हिट, कैन वी हियर अ लिटिल बिट ऑफ दिस? डेफिनेटली. एंड मुझे पता था ये होगा, सो इसके लिए मैं थोड़ी तैयारी करके भी आई हूँ. सो मैं ना प्ले म्यूजिक ऑल्सो Yeah. ये जस्ट टेल मी इफ यू इट्स ऑडिबल. लेट्स जॉइन अस गाइस. दो तोले की मुंदरी लाते, तीन तोले का कंगना, मुंह दिखाई दे दे फिर तू ले जा अपने अंगना. हाय, दो तोले की मुंदरी लाते, तीन तोले का कंगना, मुंह दिखाई दे दे फिर तू ले जा अपने अंगना. ना समझ तू चीज पुरानी, चेहरा मेरा पीस नूरानी, देखेगा तो खा जाएगा सासा झट के. पल्लो लटके रे मारो, पल्लो लटके जरा सा टेढ़ो हो जो बाल मा. पल्लो लटके रे मारो, पल्लो लटके रे मारो, पल्लो लटके. अभी सब लोग सामने हो तो मैं बोलती गाओ. एवरीबॉडी कम आउट. बुलेटी घूंघट देसी ब्लेंड बढ़ाई धाकड़ तो बॉलीवुड मेरा डंका बजता डाउन तो रख थोड़ी आकड़ तू. ब्यूटी ने किए मेरे लौंडे बाबले बात अलग मेरी फेस में. रे कैट करीना गणी सफर मेरी जैसी लड़ानी तो रख देस में. रे धीरे धीरे चिनरी सरकने लगी मेरी धक धक धड़कन बढ़ने लगी. थोड़ा क्लोज तो आ जा बेबी मुखड़ा दिखा जा बिना पीते ही मुझे तैयार चढ़ने लगी. साजना बे आंख तेरे है बदतमीज रे, पानी पानी कर दे शर्म से है ऐसी चीज रे. हो साजना बे आंख तेरी है बदतमीज रे, पानी पानी कर दे शर्म से है ऐसी चीज रे. है नियत की खोटी करती बदमाशी, बेईमान भी है ये. हाँ अच्छी खासी मान जाना कर मन मानी, बोली जावे मेरी जबानी, मेरे जलवों का असर है सबसे हट के. पल्लो लट के रे मारो, पल्लो लट के रे मारो, पल्लो लट के जरा सा जरा सा जरा सा टेढ़ो हो जो बाल मा. पल्लो लट के. That was the of all, you know, I've been doing this live since the 30th of March. Har raat Sundays ko chhod ke main yahan pe live aaya hu. This is the best performance that we've had on the MJ show, the lockdown season by far. Sab log bhai log taaliyan bajao, zordar se taaliyan bajao. That was fantastic. और एक गारंटी है, कल ये वीडियो जब यूट्यूब पे जाने वाला है, जी म्यूजिक कंपनी इसको क्लेम करने वाली है, क्योंकि वो लोग बोलेंगे भाई हमारा गाना बजाया, म्यूजिक बजाया, सब कुछ हो गया, चलेगा, ले लो जी म्यूजिक कंपनी ये वाला वीडियो आपके नाम. तो बट रियली दैट वाज ऑसम. सो यू नो व्हाट, ओके, सो अपार्ट फ्रॉम द फिल्म सॉन्ग्स एंड यू नो दिस ब्यूटीफुल सॉन्ग दैट यू हैव डन अ लॉट ऑफ इंडिपेंडेंट, वेल नॉन फिल्म सॉन्ग्स फॉर जी एज वेल, राइट? तो एक नॉन पंजाबी लोगों के लिए एक एक्सप्लेन कर दो. देयर इज अ सॉन्ग ऑफ योर्स कॉल्ड पटोला,
What exactly is a patola, bhai? I mean, I've heard it in so many songs right now. What is a patola? I want to understand. तो पटोला कैन बी डिफरेंट फॉर डिफरेंट पीपल. मतलब आपको कोई लड़की पटोला लग सकती है उसकी किसी भी चीज के लिए, मे बी उसके बात करने के तरीके के लिए, उसके चलने के तरीके के लिए, द वे शी लुक्स एट यू, द वे हाउ कॉन्फिडेंट शी इज, सो इट कैन बी एनीथिंग. सो डिपेंड्स टू पर्सन टू पर्सन. मतलब So I saw your video for that, and I think that was a really beautiful looking video, like really kick-ass. I felt like that was like a pop star video, you know. And it's like your song. It feels like, you know, it's done completely shot for you. I thought that was really cool. So by the way, कल जब ये video YouTube पे जाएगा, links में, I mean नीचे info में मैं आप सबको वो link दूंगा to watch her song Patola, which was really really cool in my opinion. Go show it so much more love. कमेंट लिखो, शेयर करो, सबको बताओ उस गाने के बारे में. बहुत ही बढ़िया गाना है. एंड ऑफ कोर्स अ न्यू सॉन्ग आल्सो व्हिच इज नाउ आउट ऑन द जी म्यूजिक कंपनी चैनल, बट आई विल गिव यू अ लिंक टू दैट टुमारो. बट ऑफ ऑल द सॉन्ग्स दैट यू हैव डन आउटसाइड ऑफ फिल्म्स, टेल मी वन सॉन्ग यू रियली एंजॉयड डूइंग, मे बी अ वीडियो दैट यू एंजॉयड शूटिंग और अ सॉन्ग दैट यू एंजॉयड सिंगिंग. कौन सा ऐसा गाना है? सो डेफिनेटली पटोला लगदी इज वन ऑफ देम वेयर इट कम्स टू सिंगिंग आल्सो एंड फिर शूट करना. तो इट वॉज माई फर्स्ट फुल फ्लेज्ड म्यूजिक वीडियो, तो मुझे बहुत ही मजा आ गया था. वी शॉट इट इन दुबई एंड देर आई गॉट टू ड्राइव अ कॉर्वेट, अ रियली सेक्सी रेड कार. क्या मजा आया था. एंड दे वर लाइक जल्दी तेज से चला के ले जाना. ओके आई वांट टू डू दैट. बहुत मजा आया था. देन सैंड ड्यून्स थे, मतलब वहां पे जाके हम पूरा सैंडी जगह था, वहां पे मैं डांस कर रही हूँ एंड आई एम ड्राइविंग दैट आई डोंट नो व्हाट दैट कार इज कॉल्ड, बट इट वाज सो कूल. एंड देन क्या क्या बहुत बहुत मजेदार एक्सपीरियंस था. मतलब मेरे लिए वो तो बहुत बहुत अच्छा था. सो गुड, मैंने सही गाना पकड़ा. ऑफ ऑल द नॉन बॉलीवुड सॉन्ग दैट यू हैव डन, मैंने अच्छी तरह से पकड़ा कि दिस माइट बी योर फेवरेट सॉन्ग. क्योंकि मुझे भी जब मैंने आई सॉ अ लॉट ऑफ योर म्यूजिक एंड आई थॉट दैट दिस इज डेफिनेटली, आई मीन एज एन आर्टिस्ट यू मस्ट हैव हैड सो मच फन मेकिंग द वीडियो एंड यू नो बीइंग अ पार्ट ऑफ दैट सॉन्ग. सो फॉर श्योर लोग सब लोग जाके देखो. एंड इट्स अ वेरी कूल सॉन्ग एंड आई वुड लव फॉर यू टू वॉच द ओरिजिनल सॉन्ग. बट यू नो व्हाट, एट लाइन, जस्ट वन लाइन ऑफ दैट सॉन्ग फॉर एवरीबॉडी. डेफिनेटली ਸੌਣ ਲੱਗੇ ਮੰਮੀ ਦੀ ਮੈਂ ਕੁੜੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਇ, ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਨੀ ਟਰਸਟ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ, ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਪੱਟੇ ਵਾਲਾ, ਨਾਲ ਯੂਕੇ ਦਾ ਕਰਾਊਡ ਸਾਰਾ ਮਰਦਾ, ਪਤਲੇ ਜਲਕ ਨੂੰ ਹਲਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਗੱਭਰੂ ਸੂਲੀ ਉੱਤੇ ਟੰਗਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਸਾਰੇ ਟਾਊਨ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਟੋਲਾ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਪਟੋਲਾ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਪਟੋਲਾ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਪਟੋਲਾ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ. That is fantastic. ये देखो तुषार बोल रहा है ज्योतिका मैम इज पंजाबी पटोला. क्या बात है भाई. सब लोग यहाँ पे, तुम लोग सब लोग जो यहाँ पे हो, आई एम रियली हैप्पी. एंड लाइक ज्योतिका सेड, मैं हमेशा कहता हूँ कि यार आजकल इंस्टाग्राम पे हर हर घंटे 5 to 10 लाइव तो होते ही है फ्रॉम ऑल दी आर्टिस्ट दैट यू नो. बाकी सब जब लाइव चालू है तब आप सब छोड़ के आप यहाँ पे हो. आई एम रियली हैप्पी फॉर दैट. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस हियर ऑन द एमजे शो. लिसन, बिफोर वी रैप अप फॉर द डे, यू नो आई वांट टू टॉक अबाउट व्हाट यू आर इंटेंडिंग टू डू वंस द लॉकडाउन इज ओवर. क्या प्लान था जो अभी पूरी तरह प्लान्स चेंज हो गए, बिकॉज अभी ऑलमोस्ट 2 महीने हम लोग घर पे बैठे हुए हैं, और जब लॉकडाउन खत्म होगा तो क्या होने वाला है? बहुत सारी चीजें इस लॉकडाउन ने मुझे दे दी है, बिकॉज इतना सारा टाइम मिला है. मतलब पहले पहले मैंने सोचा कि ठीक है 1 महीना है, आराम करती हूँ, कितना सारा काम करते रहते हैं हम पूरा पूरा टाइम. वी हैव गेट टू ट्रैवल अलॉट एंड वी हैव शूट्स, बहुत लंबे लंबे हेक्टिक हेक्टिक. फिर मुझे लगा चलो रेस्ट करती हूँ. 3-4 दिन मैंने फुल रेस्ट किया, रेस्ट किया, रेस्ट किया, उसके बाद मैं बोर हो गई. मतलब मुझसे रेस्ट नहीं होगा और, सो वॉट else can I do? Toh mujhe itna time mila sochne ke liye that I started learning so many different things. I started learning martial arts and then I've cooked so many things. I basically I'm a foodie and I love to cook any which way. Isme mujhe itna mauka mila ki main experiment karu, jo bhi ghar mein available hai usse kuch banao. So roz kuch na kuch hum log karte hain. Meri flatmate, she is also a foodie, so bahut acha company bhi mil gaya hai. And then dance karti rehti hu. Then violin bajane ka bahut shauk tha shuru se. I have a violin too, but then riyaz nahi karne ka mauka mil raha tha, to wo bhi karna chalu kar diya hai abhi. So yeah, ye sab continue karungi. That's awesome. So listen, I want to wish you all the best for life post lockdown. I hope you get hundreds of more
हमेशा मैं मेरे सारे गेस्ट को कहता हूँ कि जब भी कुछ नया हो तो इतना लंबा कॉन्वर्सेशन नहीं हुआ, ये तो हमने पहले शुरुआत से तुम्हारे बचपन से लेके अब तक सब कुछ की बात की, बट व्हेन यू हैव न्यू सॉन्ग कमिंग आउट कम बैक ऑन द शो, वी विल टॉक अबाउट दैट सॉन्ग, वी विल गेट पीपल टू नो अ लिटिल बिट मोर अबाउट द मेकिंग ऑफ इट, उसके हर गाने के पीछे कहानी होती है बनाने बिल्कुल की, रिकॉर्ड करते वक्त जो होता है, म्यूजिक वीडियो बनाते वक्त, तो वो सब हम बात करेंगे अगली बार जब हम मिलेंगे. एंड बिल्कुल आई एम अ फूडी एज वेल, तो होपफुली लॉकडाउन खत्म होने के बाद मैं सबको ये भी कह रहा हूँ कि यार हम लोग पहले इतना ग्रांटेड लेते थे कि यार हाँ कभी तो किसी को मिल लेंगे, पर अब ज्यादा महसूस हो रहा है कि यार जिन द पीपल दैट यू लाइक यू डेफिनेटली वांट टू मीट देम इन पर्सन एंड यस स्टे कनेक्टेड इवन मोर. तो मैं जरूर चाहूंगा कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद मैं आके आई कैन ट्राई सम ऑफ द ऑसम फूड दैट यू मेक, आई लव टू यस ईट प्लीज समथिंग दैट यू मेक एज वेल, आई लव बट आई टू एम लुकिंग फॉरवर्ड टू मीटिंग यू. सॉरी सॉरी यू वर सेइंग या आई वाज ये सेइंग आई लव टू ओवरलैप या आई लव टू कुक सम रियली नाइस फूड फॉर यू एंड देन हम लोग चिल करेंगे विल जैम टुगेदर सिंस आई सॉ यू के ले विद यू तो बहुत मजे आएंगे म्यूजिकल सा जैम तो. और बाय द वे गाने आई नो वी नॉट एवर स्पोकन अबाउट दिस, बट आई हैव अ ब्लूज एंड रॉक एंड रोल बैंड, मेरा एक इंग्लिश बैंड है, हमने हमारा पहला एल्बम यहीं पे कहीं पे रखा था, इट्स कॉल्ड मुंबई ब्लूज, आई रिलीज दिस Wow. अबाउट 6 years ago एंड वी वन द जीमा अवार्ड फॉर बेस्ट रॉक एल्बम इन 2015. तो That's मेरा अब इन crazy. जितने समय मैंने रेडियो और ये एमजे शो किया है उतना समय मेरा खुद का बैंड रहा है, एंड आई बीन परफॉर्मिंग, आई डन ओवर हंड्रेड्स ऑफ शोज ऑल अक्रॉस हार्ड रॉक कैफेज एंड कॉलेज फेस्टिवल्स एंड थिंग्स लाइक दैट, बट मेरा स्टाइल Yeah. पूरा अलग है, तो और भी मजा आएगा बिकॉज आई एम अ प्योरली वेस्टर्न स्टाइल सिंगर एंड आई लव व्हाट यू डू, सो डेफिनेटली मिलके जैम करेंगे, इट विल बी अ लॉट ऑफ फन. बट फॉर टू नाइट थैंक यू सो मच फॉर बींग हियर विद मी. लिसन Thank you. एवरीबडी वॉचिंग, इफ यू आर नॉट ऑलरेडी फॉलोइंग ज्योतिका ऑन इंस्टाग्राम, 100% ज्योतिका को फॉलो करो, शी गॉट सम ग्रेट कॉन्टेंट दैट शी पुट्स अप ऑन इंस्टाग्राम, और आप यूट्यूब पे जाकर ज्योतिका तागड़ी लिखोगे ना तो इतने सारे गाने आपको मिलेंगे. बाय द वे उसके लास्ट नेम का प्रोनाउंसिएशन सीधा बराबर सीखना है ना तो मेरा पिछला एपिसोड देखो जहां पे वो मीत ब्रदर्स के साथ आई थी, और आपको समझ में आ जाएगा हाउ टू प्रोनाउंस हर नेम करेक्टली, बिकॉज मैंने देखा वो जी म्यूजिक अवार्ड जो जी सिने अवार्ड था तब भी द लेडी हु आई फॉरगॉट हु इंट्रोड्यूस्ड यू और हु गेव दी गेव गेव अबाउट यू कॉल्ड यू तांगरी, बराबर तंगड़ी, तंगड़ी कुछ तो गलत कहा था, तो आप होपफुली आप बीन प्रोनाउंसिंग इट राइट टुडे, यस यस आपसे आपको अच्छे से सिखा दिया था ना इसलिए सिखा दिया था ना, वही तो मैं कह रहा हूँ, भूला नहीं हूं मैं तब से. सो प्लीज फॉलो हर ऑन इंस्टाग्राम, और ये वीडियो कल यूट्यूब चैनल पे जाएगा मेरे विच इज द एमजे शो, प्लीज उसको भी जाके गाइस सब्सक्राइब करिए. हाँ प्लीज सब्सक्राइब टू द एमजे शो क्योंकि वहां पर ही तो हम मिलेंगे बार बार और आप देख सकते हो बिल्कुल इतने अच्छे अच्छे वीडियोस और इतने अच्छे इंटरव्यूज करते हैं सो आई डोंट लव फॉलोइंग यू आई कीप फॉलोइंग यू कीप सीइंग योर पोस्ट्स सो यप थैंक यू वेरी मच, गाइस टेक केयर ऑफ योर सेल्फ ज्योतिका, आई विल सी यू थैंक वेरी वेरी सून, स्टे होम स्टे सेफ, बाय. यू बाय तो आज के लिए ज्योतिका के साथ बस इतना ही समय था, बट इन 12 मिनट्स एग्जैक्टली 12 मिनटों में मैं वापस यहां पे आऊंगा विथ माई सेकेंड एपिसोड फॉर टुनाइट, एंड दैट विल फीचर द फैंटेस्टिक मयंक चैंग, एंड चैंग के साथ बात करने के बाद we're going to have a magician who's going to come and who's going to blow your mind. So for everybody who's been watching right now, thank you for all your love. Thank you for being here with me. Thank you, Tushar. And ye kaun hai bhai, tumhara naam lena bahut mushkil hai. Invisible. Impossible to say your name. Anwar and Kalpesh and Kaushal. Thank you all for being here with me. I'll see you again in 12 minutes from now. 9 baje. मैं वापस आऊंगा एमजे शो पर विथ मयंक चैंग एंड मैजिशियन ओम. सी यू गाइस इन जस्ट अ लिटिल व्हाइल. बाय.